Hi guys, this is Swagatika and welcome back to my channel. I hope you all are safe and doing amazing. So सुबह उठ के मैं नहा धो के रेडी हो चुकी हूँ एंड अभी मैं बनाने जा रही हूँ एक इम्यूनिटी बूस्टिंग काढ़ा जो कि आजकल हम हर रोज पी रहे हैं. सो मुझे लगा कि डेफिनेटली मुझे वो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए. सो चलिए बनाते हैं इम्यूनिटी बूस्टिंग काढ़ा. सो मैंने यहाँ पे सारी जरूरत की चीजें निकाल के रखा है. सो मैं यहाँ पे ले रही हूँ थोड़े से तुलसी के पत्ते एंड 1 कॉइन साइज अदरक, तेज पत्ता, काली मिर्च, ब्लैक पेपर, थोड़े से दालचीनी के टुकड़े, लौंग एंड थोड़े से हल्दी पाउडर. ये जो हल्दी पाउडर है इसको हमने घर पे ही बनाया है पीस कर. एंड मैं यूज कर रही हूँ थोड़े से गुड़ आप यूज कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो गुड़ के बदले में मिश्री का यूज भी कर सकते हैं. ऑल्सो मैं डालूंगी थोड़े से सॉल्ट फॉर टेस्ट, बस 1 चुटकी. सो ये हैं हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स. अभी हम बनाएंगे अपना काढ़ा. सो अभी मैं पानी को बॉईल करने के लिए चढ़ाऊंगी गैस पर. जब तक हमारा पानी बॉईल होता है उस टाइम में मैं एक दस्ताने में लूंगी थोड़े से तुलसी के पत्ते, 1 कॉइन साइज अदरक, थोड़े से काली मिर्च, लौंग, दालचीनी के टुकड़े एंड सबको अच्छे से कूट लूंगी. कूटने के बाद वो कुछ इस तरह से दिख रहा है. एंड अभी हमारा पानी बॉईल हो चुका है. इसमें हम डाल देंगे 2 तेज पत्ते को, एंड जो कूट कर हमने मसाला प्रिपेयर किया था उसको डालेंगे. 1 चम्मच हल्दी पाउडर एंड थोड़े से जागरी यानी के गुड़, गुड़ के अलावा आप मिश्री भी यूज कर सकते हैं बट गुड़ ज्यादा अच्छा होता है. और सबको अच्छे से बॉईल करने के लिए छोड़ देंगे. तब तक बॉईल करना है जब तक कि जितना हम पानी लिए थे उसका क्वांटिटी थोड़ा कम ना हो जाए. तो अच्छे से बॉईल करना है. अभी मैं ऐड कर रही हूँ 1 चुटकी सॉल्ट जस्ट फॉर टेस्ट. आप चाहे तो सॉल्ट को बिल्कुल भी स्किप कर सकते हैं. Our काढ़ा is ready. सो काढ़ा इज रेडी एंड पहले मैं इसको खत्म करती हूँ, उसके बाद हम बात करेंगे. सो ये था हमारे काढ़े की रेसिपी जिसको आजकल हम हर रोज पी रहे हैं इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए. बट द थिंग इज दैट इम्यूनिटी एक ऐसी चीज है जो ओवरनाइट बिल्ड नहीं होती है.
अगर आप इम्यूनिटी बूस्ट करना चाहते हैं, इम्यूनिटी स्ट्रांग करना चाहते हैं, तो वो चाहे गाढ़ा हो या फिर कोई और भी चीज हो, जैसे कि कोई हेल्दी डाइट फॉलो करना हो या फिर एक्सरसाइज या प्राणायाम कुछ करना हो, जो भी करना हो आपको कुछ लंबे समय तक उसको फॉलो करना चाहिए। ऐसा नहीं होता है कि आप एक दिन गाढ़ा बना के पी लिया या फिर एक दो दिन डाइट फॉलो कर दिए या फिर एक दो दिन एक्सरसाइज या प्राणायाम कर लिए तो अगले दिन आपका इम्यूनिटी बूस्ट हो जाएगा। ऐसा नहीं होता है। तो अगर इम्यूनिटी बूस्ट करना है तो कुछ लंबे समय तक, काफी दिन तक, काफी हफ्तों तक आपको ये सब आपका लाइफस्टाइल चेंज करना पड़ेगा। एक लंबे समय तक आपको एक हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करना पड़ेगा। एंड अभी जो करंट सिचुएशन जैसा चल रहा है, अभी में तो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप अपने इम्यूनिटी का पूरा ध्यान रखें। जो कुछ भी हो पा रहा हो आपसे आपके इम्यूनिटी को स्ट्रांग करने के लिए, वो सारे चीजें आप करें एंड आपके फैमिली को भी करने के लिए समझाएं। ऐसे तो देखा जाए तो मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ, हेल्थ प्रोफेशनल नहीं हूँ, एंड आई एम नॉट द राइट पर्सन टू टॉक ऑल अबाउट दिस थिंग। बट जितना मैं रिसर्च की हूँ या फिर पढ़ी हूँ, इंटरनेट में सर्च की हूँ, जो चीज हम हमारी लाइफ में अप्लाई कर रहे हैं, वो सब मैं बस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इसके अलावा भी हम काफी कुछ कर सकते हैं हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, जैसे कि हम हमारे रोजाना डाइट में विटामिन सी को ऐड कर सकते हैं। रोज विटामिन सी लेने से भी हमारा इम्यूनिटी बूस्ट होता है। विटामिन सी जैसे कि हम कोई भी साइट्रिक फ्रूट रोज हमारे डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे कि हो गया नींबू या फिर ऑरेंज या फिर बनाना में भी विटामिन सी पाया जाता है। ऐसे काफी सारे ऑप्शन है। आंवला एक बहुत ही अच्छा सोर्स है विटामिन सी का। आंवला रोज खाने से भी इम्यूनिटी बूस्ट होता है। आप चाहे तो अश्वगंधा या फिर गिलोय ये सब रोज ले सकते हैं। गांव वगैरह में ये लाइव प्लांट्स पाया जाता है एंड शहरों में नहीं मिलता है, बट आजकल तो काफी सप्लीमेंट्स भी आ गए हैं, जैसे तुलसी के पाउडर, आंवला पाउडर एंड अश्वगंधा, गिलोय, ये सब अवेलेबल है मार्केट में। ऑनलाइन भी आप मंगवा सकते हैं। सो अगर पॉसिबल हुआ तो मैं कुछ लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। एंड खाने पीने में आप एक पर्टिकुलर डाइट को फॉलो कर सकते हैं। वैसे तो अलग अलग लोगों के लिए डाइट प्लान अलग अलग होता है। जैसे अगर आप डायबिटिक हो तो आपका डाइट डेफिनेटली अलग होगा। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है तो आपका डाइट डेफिनेटली अलग होगा। एंड अगर आपको स्किन डिजीज है तो आपका डाइट अलग होगा। बट जितने भी डाइट प्लान है, हर डाइट में एक चीज आपको कॉमन मिलेगी, वो है कि आप शुगर को नहीं लेना है। शुगर एक ऐसी चीज है जो आपके बॉडी को ओनली हार्म ही पहुंचा सकती है, कोई कुछ बेनिफिट नहीं देती है शुगर। सो शुगर का इंटेक आप कम कीजिए एंड फाइबर रिच फूड आप ज्यादा खाइए, जो कि आपके बॉडी के लिए, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छा होता है। एंड जंक फूड खाना आप कम कर दीजिए, वो भी हमारी इम्यूनिटी को बहुत इफेक्ट करता है। अगर हम ज्यादा शुगर ले रहे हैं या फिर ज्यादा प्रोसेस्ड फूड, पैकेट फूड या जंक फूड खा रहे हैं तो हमारा इम्यूनिटी उससे लो होता है। तो ये सारी चीजों का भी आप ध्यान रख सकते हैं। आप रोज एक्सरसाइज कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, प्राणायाम कर सकते हैं। रेगुलरली ये सब करने से भी आपका इम्यूनिटी पावर इंक्रीज होता है एंड बॉडी स्ट्रांग होता है। खाना पीना, एक्सरसाइज, ये सब के अलावा भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप एडिक्वेट अमाउंट ऑफ स्लीप आपके बॉडी को मिले। स्लीप, अगर आपका नींद रात को अगर पूरा नहीं होता तो भी आपका इम्यूनिटी पावर काफी हद तक इफेक्ट होता है। तो सोने का भी उतना ही ख्याल रखिए जितना कि खाना पीना या फिर एक्सरसाइज का आप रख रहे हैं। तो ये सारे स्टेप्स आप फॉलो कर सकते हैं। एंड मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग सेफ हो एंड जल्दी से ये जो कोरोना सब चल रहा है ये फेज पास हो जाए एंड फिर से हमारी लाइफ जैसे थी वैसे ही बैक टू द नॉर्मल लाइफ हो जाए। एंड यस,
I will see you super soon in my next video with an interesting vlog. Till then, bye bye. Take care.